स्वागत है आपका हमारे चैनल वायरल टॉक एनएक्सटी पर। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि हम आंगनवाड़ी से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो बनाते रहते हैं। तो दोस्तों, आंगनवाड़ी और मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की मांगों को लेकर एक बार फिर से बड़ा मुद्दा सामने आया है। स्कीम वर्कर यूनियन ने प्रधानमंत्री को ज्ञापन देकर कहा है कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को श्रमिक कर्मचारी का दर्जा दे दिया जाए। यूनियन का यह भी कहना है कि 45वें श्रम सम्मेलन की सिफारिशें आज तक लागू नहीं की गई हैं। आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं का यह भी कहना है कि उनका वेतन कभी भी सही समय पर नहीं आता है, इसलिए उन्होंने यह भी मांग रखी है कि उनका वेतन हर महीने की पहली तारीख को उनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाए। यूनियन ने सरकार से यह भी कहा है कि मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता का मूल वेतन 12,000 रुपये कर दिया जाए और इन्हें भी मिड डे मील कर्मचारियों की तरह 20 आकस्मिक अवकाश प्रदान किए जाएं। यूनियन महासचिव का कहना है कि सरकार ने अगर हमारी बातों का स्पष्ट रूप से जवाब नहीं दिया तो आने वाले समय में आंदोलन और तेज किया जाएगा। तो आइए दोस्तों, जानते हैं इस खबर को विस्तार से, जो एक अखबार से प्रकाशित है। तो दोस्तों, इस खबर के मुताबिक आंगनवाड़ी कर्मियों को श्रमिक कर्मचारी का दर्जा दिया जाए और इस खबर में यह लिखा है कि 45वें भारतीय श्रम सम्मेलन 2003 की सिफारिशों को तुरंत लागू करते हुए आंगनवाड़ी और मिड डे मील कर्मियों को श्रमिक कर्मचारी का दर्जा दिया जाए। मतलब जो श्रम सम्मेलन 2003 की सिफारिशें हुई थी वो अभी तक लागू नहीं की गई हैं और आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं और मिड डे मील कर्मियों को भी श्रमिक कर्मचारी का दर्जा दिया जाए। केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम वेतन और महंगाई भत्ते को तत्काल प्रभाव से लागू किया जाए। सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार आंगनवाड़ी कर्मियों को ग्रेजुटी, पेंशन, चिकित्सा एवं मातृत्व अवकाश की सुविधाएं तुरंत प्रदान की जाएं। मिड डे मील कर्मियों को भी आंगनवाड़ी कर्मियों की तरह 20 आकस्मिक अवकाश भी दिए जाएं। मतलब यूनियन ने इसमें यह भी कहा है कि जिस तरीके से मिड डे मील कर्मियों को 20 आकस्मिक अवकाश दिए जाते हैं, उसी तरीके से आंगनवाड़ी बहनों को भी 20 आकस्मिक अवकाश एक साल में दिए जाएं। ये मांगे स्कीम वर्कर्स ने C2 के पदाधिकारियों की अगुवाई में प्रधानमंत्री से की है। चंबा और चुवाड़ी में स्कीम वर्कर ने उपायुक्त और SDM चुवाड़ी के माध्यम से प्रधानमंत्री को ज्ञापन भेजा है। मतलब ये जो सारी जो मांगे की गई हैं एक ज्ञापन में की गई हैं और ये ज्ञापन प्रधानमंत्री को भेज दिया गया है। C2 जिला महाअध्यक्ष सुदेश ठाकुर ने वर्कर्स की ओर से मांग उठाते हुए कहा है कि मिड डे मील कर्मियों का पूरा वेतन हर माह की पहली तारीख को एक मुश्त उनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाए और मिड डे मील कर्मियों को 12 माह का वेतन दिया जाए। सुदेश ठाकुर ने यह भी कहा है कि यूनियन लगातार इन मुद्दों को सरकार के सामने उठा रही है, लेकिन सरकार कोई सकारात्मक कदम उठाने के लिए तैयार नहीं है। आने वाले समय में इन मांगों को लेकर पूरे देश में निर्णायक लड़ाई लड़ी जाएगी। मतलब इस यूनियन ने आंगनवाड़ी और मिनी आंगनवाड़ी कर्मियों की मांगों को लेकर एक बार फिर से एक बड़ा मुद्दा उठा दिया है। स्कीम वर्कर्स यूनियन ने प्रधानमंत्री को ज्ञापन देकर यह कहा है कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को श्रमिक कर्मचारी का दर्जा दिया जाए और इस न्यूज़ में 45वें भारतीय श्रम सम्मेलन की भी बात कही गई है, जो 2013 की सिफारिशों को लागू करने का आदेश दे रही है। मतलब आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं ने यह भी कहा है कि उनका वेतन समय पर नहीं आता है और उन्होंने मांग रखी है कि वह हर महीने की पहली तारीख को वेतन सीधे बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया जाए। तो दोस्तों, यूनियन महासचिव ने यह भी कहा है कि अगर सरकार ने उनकी बातें नहीं मानी या अपना फैसला जल्दी नहीं लिया तो आने वाले दिनों में बड़ा आंदोलन किया जाएगा और हमारी लड़ाई जारी रहेगी। तो दोस्तों, यदि आपको हमारी खबर पसंद आती है तो आप हमारी वीडियो को एक लाइक और हमारे चैनल को एक सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।